तो वेलकम गाइस, फिर से स्वागत है आपका की न्यू वीडियो में। आपके पास Oppo A3X 5G मोबाइल है, तो उस मोबाइल में आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो किस तरीके से अपने मोबाइल में रिंगटोन चेंज कर पाओगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेना है। यही सेटिंग ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिंगटोन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लासिक थीम्स पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके फोन में बहुत सारी रिंगटोन दिख जाएंगी, तो जो रिंगटोन आपको पसंद है उस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल में रिंगटोन चेंज हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से अपने मोबाइल में मनपसंद की रिंगटोन चेंज कर पाओगे।